सोचिए, एक माँ अपने बच्चे को रात में खांसी की दवा देती है। उसे क्या पता, वो राहत नहीं, मौत की शुरुआत हो सकती है। जी हाँ, आज हम बात कर रहे हैं डिएथिलीन ग्लाइकॉल यानी डीईजी पॉइजनिंग की। डीईजी एक इंडस्ट्रियल केमिकल है जिसका इस्तेमाल एंटीफ्रीज और ब्रेक फ्लूइड में होता है। ये मशीनों के लिए बना है, इंसानों के लिए नहीं। लेकिन जब ये लापरवाही से कफ सिरप में मिल जाता है तो नतीजा होता है किडनी फेलियर और मौत। हाल ही में गाम्बिया और उज्बेकिस्तान में दर्जनों बच्चों की मौत इसी दूषित सिरप से हुई, जिससे पूरी दुनिया में अलर्ट जारी हुआ। डीईजी शरीर में जाकर धीरे धीरे जहर की तरह काम करता है। शुरुआती लक्षणों में उल्टी, पेट दर्द और सुस्ती शामिल हैं। ऐसा अक्सर सस्ते कच्चे माल के इस्तेमाल या क्वालिटी टेस्ट में लापरवाही के कारण होता है। एक छोटी सी गलती सैकड़ों जिंदगियां उजाड़ देती है। बचने के लिए हमेशा लाइसेंस्ड स्टोर से दवा लें, एक्सपायरी डेट चेक करें और बिना डॉक्टर की सलाह के दवा न लें। दवा दुश्मन नहीं है, लापरवाही दुश्मन है। जागरूक रहें और सुरक्षित रहें। अगर जानकारी जरूरी लगी तो शेयर जरूर करें। यह वीडियो केवल शिक्षा के उद्देश्य से है। किसी भी दवा को लेने से पहले डॉक्टर से सलाह जरूर लें।